बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों यूपीएस आया साढ़े कोल होमेज 1001 मॉडल। होमेज 1001 मॉडल आ। ये ना 1001 मॉडल के स्टिकर लगा होया। ये होमेज 1001 मॉडल यूपीएस आया वा। ਇਹਦਾ प्रॉब्लम ये आ रहा कि जिस टाइम ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ऑन करते हैं ना जी, ये हल्का जिहा ऑन होके ना जी नंबर दिखा के तो बंद हो जाता, उस टाइम ऑन नहीं हो रहा। देखो डिस्प्ले एक दफ़ा आंदा वा, आके फौरी चला जाता वा। यदि LCD के उत्ते मिट्टी हैगी है, इस करके जो ना जी सही तरीके नज़र नहीं आ रहा। मैं तुहानू खोल के LCD वगैरह खोल के UPS खोल के उस तो बाद दिखाना वा सही तरीके नाल के देखो इसका की फॉल्ट है। हाँ जी दोस्तों, UPS खोल रहा वा और हुण अच्छे तरीके आपको पता चल जाएगा कि जो ना जी इसका की मसला आ रहा, क्योंकि हुण LCD जी है ना जी मैं ओपन कर दी। देखो ये ऑन होने की कोशिश कर रहा लेकिन ऑन नहीं हो रहा। देखो मैं एक दफ़ा ऑन करदा ना जी, देखो ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ प्रॉब्लम आ रहा ना जी, ये दो प्रॉब्लम आ सकते हैं। एक ये लगा ਹੁੰਦਾ LM358 IC बैटरी सेंस, एक ਉਹਦਾ प्रॉब्लम हो सकता। दूसरे नंबर पर दोस्तों ਇਹਦਾ प्रॉब्लम हो सकता स्टार्ट IC का। ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ स्टार्ट IC ਹੁੰਦਾ ना दोस्तों, वो लगा ਹੁੰਦਾ ਇਹਦਾ साइड कार्ड ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ स्टार्ट वाला हिस्सा ना दोस्तों, वो हैगा वा साइड कार्ड ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਵਾ। ਇਹ LM3845 ਲੱਗਾ ਹੁੰਦਾ। UC 3845 भी ਹੁੰਦਾ, LM3845 भी ਹੁੰਦਾ। ਇਹਦੇ ਮੁxਤਲਿਫ ਪਿੱਛੇ ਕੋਡ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਇਹਦਾ प्रॉब्लम हो सकता कि ये ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਨ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜੀ सही तरीके ਨਾਲ ਆਨ नहीं हो रहा UPS ਤੇ। ਇਹ ਜਾਂ ਇਸ ਆਈਸ ਦਾ प्रॉब्लम हो सकता, या फिर मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ कि ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ 358 ਲੱਗਾ ਹੁੰਦਾ IC, बिल्कुल कार्ड ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗਾ ਹੁੰਦਾ दोस्तों। और बोर्ड बाहर ਕੱਢ के ना फिर मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਣਾ ਉਹਦਾ प्रॉब्लम हो सकता। हाँ जी दोस्तों, अगर ਇਹਦਾ प्रॉब्लम आवे ना जी इस तरह ही जिस तरह ਹੁਣ कर रहा स्टार्ट नहीं हो रहा, तो यह जड़ियाँ ना ये नीचे 1 मैग दियाँ दो रजिस्टेंसा लगियां होंदियां, 2 माइनस तो सीरीयस होकर लगियां होंदियां और 2 प्लस तो सीरीयस होकर लगियां होंदियां। ये सेंस करता 358, यह 358 IC लगा होंदा LM358। अगर इसदा प्रॉब्लम होएगा तो फिर भी इस तरह ही करेगा। और अगर फिर मैं तुहानू दूसरे नंबर पर दस्सिया सी कि अगर स्टार्ट IC का फॉल्ट होएगा ना जी UC 3845 का, तो फिर भी साडा इस तरह ही प्रॉब्लम आंदा। ये दोनों प्रॉब्लम आते हैं। तो मैं इंशाल्लाह फॉल्ट का ट्रेस के फॉल्ट कढ़ के फिर इंशाल्लाह तुहानू दिखाना वा। और हकीकतन जिहड़ा फॉल्ट होएगा तुहानू इंशाल्लाह असी हकीकत च दसांगे कि इहदा यह फॉल्ट आ। इत्थे गलत बयानी नहीं होएगी। ठीक हो गया ना जी इंशाल्लाह। हाँ जी दोस्तों, ये आ कि कई दोस्त कहते होने यार साढ़े सामने तो फॉल्ट कढ़दा नहीं भाई। ठीक हो गया ना जी, तो सानू की पता लगेगा कि जी फॉल्ट यही हैगा सी या कि होर हैगा सी। ठीक हो गया। चलो मैं ना जी इस तरह वीडियो लम्मी हो जाती है, इस करके ना जी मैं फॉल्ट जो ना जी पास करके ना जी वीडियो तो फिर कढ़दा। देखो हुण मैं कर रहा ना जी अपना ऑन ऑफ स्विच नूं, लेकिन एक दफ़ा ऑन होने की स्टार्ट की कोशिश कर लेकिन स्टार्ट नहीं हो रहा। अच्छा ਇਹਦਾ ना LM358 का फॉल्ट नहीं हैगा, ਇਹਦਾ फॉल्ट हैगा स्टार्ट IC का ही। ठीक हो गया। मैं तां करके हुण दोबारा वीडियो चलाई है कि तुहानू दस्सिया जाए। तुसीं हल्की जी कोई भी चीज़ जेह्ड़े है ना जी ए 2 पॉइंट ना जी ਇਹਦਾ स्विचिंग होंदी है। स्विचिंग IC दी इसे दी IC दी भी स्विचिंग होंदी है और यही स्विचिंग साड़ी जिहड़ी है ना जी 220 वोल्ट जिस टाइम असीं स्विच लगाई दा ना जी ਇਹਦਾ उस टाइम ये ऑन होंदा वा। इत्थों जो असीं 220 वोल्ट नूं दिंदे ना जी, इत्थों PC ला के रेक्टीफायर ला के ना जी यही तार जिहड़ी है ना जी जिहड़ी है इत्थों आ रही होंदी है, ਇਹਦੀ स्विचिंग होंदी है। तुसीं की करना दोस्तों, यह जिहड़ा पहले नंबर पर लगा ना जी ਇਹਦੀ स्विचिंग नूं डायरैक्ट कर देना, या हल्का जिहा लव ला के ना जी तुसीं ਇਹਦੇ ऊपर लगाना वा। उस तो बाद इनू ऑन करना। ठीक है, देखो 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 दोस्तों, मैंने लव लगाया तो ऑन हो गया। इसका मतलब है कि स्टार्ट IC ही प्रॉब्लम हैगा वा। ठीक हो गया ना जी। और अगर इस तरह मैं एक दफ़ा स्टार्ट कर लिया ना जी, एक या 2 दफ़ा ही स्टार्ट इस तरह होएगा, क्योंकि जिन्ना जेकर फॉल्ट असी नहीं कढ़ांगे ना तो ये अपना वापसी उस फॉल्ट पर ही वापसी चल जाएगा जिस ते पहला सीगा। असी इनू 1-2 दफ़ा ऑन ऑफ करांगे तो ये दोबारा ऑन ऑफ छड़ जाएगा, उत्थे ही चल जाएगा वापसी। हाँ जी दोस्तों, देखो 2 तो 3 दफ़ा ऑन करन दे विच ना दोबारा फिर वापसी उत्थे ही फॉल्ट चला गया।
लेकिन असी एक दफ़ा उत्थे इनू टच करांगे स्विच नू फिर दोबारा ऑन हो जाएगा। लेकिन जिन्ना जिकर असी इहदा असल फॉल्ट नहीं ना दूर करांगे जी, तो यह देखो ये फिर उस तरह ही करेगा, वरना एक दो दफ़ा ऑन हो जाएगा, उस तो बाद जिन्ना जिकर असी इहदा असल फॉल्ट नहीं ना कड्डांगे तो ये इस तरह ही करता रहेगा। स्विचिंग ऑन करांगे ऑन होके तो उस टाइम बंद हो जाएगा। अच्छा, ये स्विचिंग के उत्ते ना एक कैपेसिटर लगा होंदा जी, ये जड़ा ना जी ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ दूसरा ऑन ऑफ स्विच कराने हैं ना जी, ये उत्तों स्टार्ट कैपेसिटर लगा होंदा एक, तो या फिर जड़ा ये SMD एक PNP और दो एक PNP लगा होंदा और दो NPN ट्रांजिस्टर लगे होंदे इन्हां दा दोस्तों, इन्हां दा मसला हो सकदा है दो ट्रांजिस्टरां दा। और एक रेजिस्टेंस लगी होंदी आ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਇਹ 170 ओम ਦੀ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਆ और 150 ओम ਦੀ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਇਹ ਰੈਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਤੋਂ ਕਰੰਟ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਸਾਡਾ ਪਲੱਸ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਇਹ ਅਗਰ ਕਰੰਟ ਡੈਵਜ ਹੋ ਜਾਵੇ ਫਿਰ ਵੀ ਇਹੀ ਮਸਲਾ ਬਣਦਾ ਵਾ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਤੇ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਫਾਲਟ ਇਹਦੇ ਚੋਂ ਨਿਕਲਦਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਣਾ। हाँ जी दोस्तों ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫਾਲਟ ਨਿਕਲਿਆ ਨਾ ਜੀ ਉਹ NPN ट्रांजिस्टर ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜੀ मैं ਤਿੰਨੇ ਪੱਟੇ ਸੀ ट्रांजिस्टर ਤਿੰਨੇ। ਇਹ ਨਾ ਸਹੀ ਮੈਨੇ 'ਚ ਕੱਢ ਕੇ ਹੀ ਚੈੱਕ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ट्रांजिस्टर ਸੀ ਨਾ ਇਹ Q2 ਵਾਲਾ ਇਹ ਮੈਂ ਰਿਪਲੇਸ ਕਰਤਾ। ਇਹ ਮੈਂ ਰਿਪਲੇਸ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਇਹ ਰਿਪਲੇਸ ਕਰਨ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਹੋ ਗਿਆ। और मैं ये ट्रांजिस्टर सारे ही पट के चैक किए सी तीनों ही। ठीक है जी। यह लगा होया PNP च ट्रांजिस्टर लगा होया, यह दो सीच लगे हुए हैं। जो सीच यह ट्रांजिस्टर से ना जी यह खराब सी, यह पे SMD है ये खराब सी। मेरे को कार्ड मौजूद सी, मैं कार्ड के विचों निकाल के इधरली साइड पर लगाता। मेरे को ना पुराना कार्ड मौजूद सी, मैं ये कढ़ के इधर लगाता। ये माशाल्लाह अपना मसला क्लीयर हो गया जी। इंशाअल्लाह अल्लाह खैर रखे। यह UPS चल रहा जी, ऑन हो गया जी साडा। हुण जिन्नी वारी भी इन्हूं ऑन ऑफ करांगे ना जी ये होएगा इंशाअल्लाह। देखो फौरी ऑन ऑफ हो रहा, साडा मसला माशाल्लाह हल हो गया जी। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ कई तरह के फॉल्ट आउंदे आ। बैटरी IC का मैं तुहानूं दस्सिया सी कि बैटरी IC का भी फॉल्ट आ सकता, लेकिन बैटरी IC का फॉल्ट ਇਹਦਾ नहीं हैगा। ਇਹਦਾ ਸਟਾਰਟ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੀ ਸੀਗਾ, ਇਹਦਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸਾਈਡ ਕਾਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀ, ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਟਾਰਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋ ਪਾ ਰਿਹਾ ਨਾ UPS। ਔਰ ਦੋਸਤੋ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਵੇ ਤੇ ਲਾਈਕ ਕਰ ਦਿਆ ਜੋ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਆ ਜੋ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਸਾਡਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਚੈਨਲ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਇਹ ਹਕੀਕਤ ਤੇ ਮਬਨੀ ਹੈਗਾ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਵਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਕੀਕਤ ਹੀ ਵਿਖਾਉਂਦੇ ਆ। ਅਸੀਂ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਵਿਖਾਉਂਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਕੀਕਤ ਹੀ ਵਿਖਾਉਂਦੇ ਆ। ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਆਫ ਕਰਦਾ ਜੀ। ਇਹ ਆਫ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਇਸ ਹਿੱਸੇ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਗੌਰ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਤੇ ਰੈਜ਼ਿਸਟੈਂਸਾਂ 'ਤੇ ਔਰ LM 358 ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਚੇਂਜ ਕੀਤਾ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਫਾਲਟ ਸੀ ਉੱਥੋਂ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ।